we are starting again from the ripple tank. अब ripple tank के apparatus से जो कि आप पहले इसकी appearance देख लें, एक water tank होता है, उस water tank में एक dipper चल रहा होता है. ये वाटर टैंक है, इसमें एक डिपर है. ये डिपर हम मूव करते हैं बाय यूजिंग आवर सिग्नल जनरेटर. यहां एक लैंप लगा हुआ है, जैसे प्रोजेक्टर के अंदर लैंप होता है. नीचे एक वाइट पेपर लगा हुआ है जिसके ऊपर इमेज आता है, मतलब वेव्स बनती हैं. तो हमारा कॉन्सेप्ट ये है हमारा कॉन्सेप्ट ये है कि जब हम इस तरह की स्क्रीन पर देखते हैं, तो जब हम इस डिपर को चलाते हैं तो वेव्स बनती हैं. ये डिपर एक सिग्नल जनरेटर से हम रन कर रहे होते हैं और नीचे उसका इमेज बनता है. दिस इज कॉल्ड रिपल टैंक. और रिपल टैंक में आप देखें, ऊपर तो वेव बन रही है, ये आपको नजर आ रही है, नीचे पेपर पर उसका शेडो बन रहा है. ये इस शेडो के जरिए नजर आता है कि वेव ट्रेवल कर रही है, वेव फ्रंट बनते हैं. अब यहां मैंने लगा दिए हैं दो डिपर. आई हैव यूज्ड टू डिपर इन दिस एग्जांपल. नीचे पेपर पे इस तरह का इमेज बनेगा. This device is known as a ripple tank. We can show it to show a wide variety of wave phenomena, but the particular one I want to show here is interference between two sources. A ripple tank consists of a tank, shallow tank of water, a light here which projects through the water, and so you can actually see the ripples on the surface below. And here we have a vibrator with two arms. At the moment I've got one of them out of the water. When I turn this on, you'll see it produces circular waves. They simply spread out from that point there at more or less constant speed. There's a little bit of dispersion, but very little, and so you see the waves spread out in a circular fashion. That's not particularly interesting. It gets more interesting when we put the second source in. And now we have the two sources in phase producing ripples, one there and one there. And you can see fairly clearly what happens in this case. There are places where the waves add up, i.e. you get constructive interference, for example along the line perpendicular to the line joining the two, you'll get constructive interference and you'll always get a maximum. A little off to one side, you'll see that you get destructive interference. The waves are out of phase there, they cancel out. And similarly over here, they cancel out. So there is destructive interference, there is destructive interference, there is destructive interference, there is destructive interference. In between, you have a maximum of constructive interference. This is a fundamental principle of the Young-Schlitz experiment that we do with light. However, there's an extra twist when you're doing the experiment with light that doesn't arise when you're doing it with water waves. We can change the frequency, which in turn means changing the wavelength. You see, the pattern doesn't change, but as we increase the frequency, the interference lines get closer together. We can't go too high because we burn the motor out. तो आपकी हेडिंग डाली थी रिपल टैंक, उसमें लिखिएगा इट इज एन अपरेटस. इट इज एन अपरेटस यूज्ड टू डेमोंस्ट्रेट. हेडिंग है रिपल टैंक, उसमें लिखिएगा इट इज एन अपरेटस यूज्ड टू डेमोंस्ट्रेट. इट इज एन अपरेटस यूज्ड टू डेमोंस्ट्रेट. It is an apparatus
used to demonstrate water waves demonstrate water waves. इसमें आगे लिखिएगा कि it contains a dipper. Next line, it contains a dipper which is run by contains a dipper which is run by a signal generator a white sheet of paper is placed below the table. A white sheet of paper is placed below the table. Next line. Image is produced by a bright source of light. चलो हेडिंग डाल दो वेव्स इन अ रोप सर रिपल टैंक ड्रॉ करने के लिए तो नहीं आता कहीं नहीं ड्रॉ करने को आया है दो तीन मर्तबा ड्रॉ करने को आ चुका है इसका एक लाइटर वर्जन मैंने आप लोगों को दो मर्तबा कॉपी करवाया है इतना मुश्किल तो कॉपी करना जरा हार्ड है ये वाला तो जाहिर है कुछ लोग बना देते हैं मैं इसकी पिक्चर एक ग्रुप पे डाल दूंगा ताकि आप लोगों के पास रिकॉर्ड हो लेकिन बहरहाल इसकी कंप्लीट पिक्चर तो यही है कुछ बच्चों ने ये कुछ बच्चों ने ये भी बनाया पेपर में और कुछ ने वो सिंपल वाली डायग्राम जो मैंने नोट्स में कॉपी कराई थी सिंपल एक ट्रे बना के उसमें कर दी तो वो भी चल सकती है लेकिन भारत ये पेपर में दो से तीन मरतबा बनाने को आ चुका है चलो हेडिंग है वेव्स इन अ रोप एक रस्सी में वेव आप एक रस्सी को एक कॉर्नर से पकड़ लें और दूसरे कॉर्नर को दीवार में फिक्स कर दें रस्सी को आप हाथ से हिलाएं तो एक पल्स बनेगी जो चलती भी जाएगी फिर वापस आएगी फिर जाएगी फिर वापस आएगी मतलब रिफ्लेक्शन होगी हर पार्टिकल अपनी बारी पर ऊपर जाएगा नीचे आएगा लेकिन कोई भी पार्टिकल यहां से यहां तक ट्रेवल नहीं करेगा तो आप लिखिएगा कि व्हेन अ वेव इज वाइब्रेटेड
when a wave is vibrated, when a rope, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, when a rope is vibrated, when a rope is vibrated, it produces a pulse, ऐसे एक पल्स बनती है और ये पल्स चलती जाती है और यहां से आपके फिर रिटर्न हो सकती है. अब उसके बाद हेडिंग डालिएगा वेव्स इन वॉटर, हेडिंग डालिएगा वेव्स इन वॉटर. हेडिंग डालिएगा वेव्स इन वॉटर. जो वेव्स इन वॉटर है उसमें वॉटर में जो वेव्स बनती हैं ये सबसे ज्यादा विजुलाइजेबल होती हैं. आपने बहुत ज्यादा इसके ऊपर देखा होगा, रियल में भी जो पानी में वेव्स होती हैं उनको लेकर चलना बहुत आसान होता है, उनको ऑब्जर्व करना बहुत आसान है क्योंकि वॉटर इज अ सॉफ्ट मीडियम. तो वॉटर में वेव्स सबसे कॉमन है, ट्रांसवर्स वेव्स होती हैं और वाटर में जब वेव्स बनती हैं तो विजिबल वेव्स होती हैं, जैसे आपको ये दिख रहा है ये भी वेव्स हैं. अच्छा, अब इसमें यहाँ कंफ्यूजन आती है, कुछ लोग इनको भी वेव समझते हैं हालांकि इसमें तो पानी खुद आता है और वापस जाता है. समंदर की साइड पे अगर आप खड़े हो अगर आप समंदर के साइड पर खड़े हैं और पानी आकर वापिस जाए तो ये वेव्स नहीं है बल्कि ये टाइड्स हैं. वेव्स वो होती हैं जो कि मूव करती हैं सिर्फ एनर्जी की टर्म में, उसमें मास मूव नहीं करता. हेडिंग डाली जाती है वेव्स इन वॉटर, उसमें लिखिएगा वॉटर वेव्स आर ट्रांसवर्स इन नेचर. लिखिएगा वॉटर वेव्स आर ट्रांसवर्स इन नेचर. Water waves are transverse in nature. Full stop. Next line. Water waves are mechanical. मतलब ये space में नहीं travel कर सकती. Water waves are mechanical. चलें. अब उसके बाद आप heading डालिएगा waves phenomena. हमारे कोर्स में इंपॉर्टेंट वेव फेनोमिनास कौन कौन से हैं. ये वाली लिस्ट कॉपी होगी, तीन इंपॉर्टेंट फेनोमिनास हैं.
ठीक है, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, और तीसरा है डिस्पर्शन। सबसे पहले आ रहा है रिफ्लेक्शन इन वॉटर वेव्स। रिफ्लेक्शन इन वॉटर वेव्स। देखो अब रिफ्लेक्शन में क्या होता है कि रिफ्लेक्शन की हेडिंग डालकर कि वेव्स आकर एक मीडियम को हिट करती हैं और हिट करके वापस जाती हैं। उनका वेवलेंथ सेम रहता है, उनकी स्पीड सेम रहती है, उनकी फ्रीक्वेंसी सेम रहती है। रिफ्लेक्शन में क्या होता है कि वेव आकर एक बाउंड्री को हिट करती है, जैसे पानी आया और पानी बाउंड्री को हिट करके रिबाउंड कर जाए, इसको कहते हैं रिफ्लेक्शन। तो अब ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी, हेडिंग डालिएगा रिफ्लेक्शन ऑफ वेव्स, ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी।
देखिए v का मतलब है वेलोसिटी, वेलोसिटी वेक्टर होता है, v का मतलब है वेलोसिटी, वेलोसिटी इज अ वेक्टर, और v का वेक्टर उसकी भी डायरेक्शन चेंज हो जाती है, जो v है ना उसका मतलब है वेलोसिटी, और वेलोसिटी का मतलब होता है वेलोसिटी इज अ वेक्टर क्वांटिटी, और डायरेक्शन चेंज होने से वेलोसिटी बदल जाती है। अब हमने ये कॉपी कर लिया, अब आप इसको देखिएगा, ये है कर्व्ड सरफेस, जब इससे वाटर वेव्स रिफ्लेक्ट होती हैं तो वो खुद भी कर्व हो जाती है, देखो ये खुद भी कर्व हो रही है, जब इससे रिफ्लेक्ट होती हैं तो वाटर वेव भी कर्व हो जाती है, जो ब्लू वाली है वो इंसिडेंट है और जो रिफ्लेक्टेड है वो कर्व है। तो नीचे लिखिएगा कि इफ वाटर वेव्स स्ट्राइक a curved surface, if water waves strike a curved surface, they take the shape They take the shape of the surface. They take the shape of the surface. उसके बाद ये वाली स्क्रीन देखें, उसके बाद ये वाली डायग्राम कॉपी करिएगा, ये वाली डायग्राम नीटली कॉपी होगी।
इंसिडेंट वेव। अब देखो अगर कर्व ऐसा बना हो, ये कर्व हो तो इसको कहते हैं इंसिडेंट कर्व। अब देखो ये वाली चीज चेक करें, अब ये वाली डायग्राम जरा बनाइएगा सब लोग, ये वाली डायग्राम बनाए। चलो अब देखो मैंने इसकी रिफ्लेक्शन शो की, बड़ी नीट ड्राइंग चाहिए। जैसी शेप होती है, जिस किस्म की वो शेप होती है, रिफ्लेक्शन के बाद वेव वही शेप ले लेती है। अब इसको करें, इसको अपडेट करिएगा डायग्राम को। ठीक है, अब आपने देखा यहां लिखा है फोकस, यहां कर ये मीट करेंगी। अगर पैरेलल वेव्स आए तो टकराने के बाद ऐसे ना फोकस हो जाती हैं। अगर स्लोप एक सरफेस पे रखी हुई हो लाइक दिस, अगर ऐसे इंक्लाइन प्लेन हो तब क्या होता है, अगर वेव आएगी हिट करेगी तो मुड़ जाएगी। ये बेंडिंग है, यानी अगर वेव एंगल पर आकर एक स्लोप को हिट करे तो एंगल से हिट होकर वो ऐसे मुड़ जाएगी, लेकिन उसका वेव लेंथ नहीं बदलेगा। अब ये वाली एग्जांपल कॉपी होगी, ये वाली एग्जांपल कॉपी करिएगा।
ये जो आप देख रहे हैं इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्शन। अब देखो ये आपको नजर आ रहा है ना, मैंने एक बैरियर सा रखा हुआ है ये। अब ये जो बैरियर रखा हुआ है, वाटर आकर इसको हिट करेगा और ऐसे हो जाएगा, वाटर विल कम स्ट्राइक एंड मूव लाइक दैट। अब देखो यहां से वाटर वेव्स आ रही हैं, हिट करके ऐसे उड़ेंगी। अगर वाटर वेव सर्कल्स में आए, गोल वेव्स हो, तो टकराने के बाद ऐसे कर्व्स बनते हैं। अगर वाटर वेव्स एक सर्कल में आ रही हो तो आने के बाद हिट करेंगी, और हिट करने के बाद फिर ऐसे सेमी सर्कल से फॉर्म होंगे लाइक दिस। आप पहले अब ये वाली डायग्राम बनाए, सब लोग ये वाली डायग्राम बनाइएगा। ये वाली डायग्राम बनाइएगा। और फिर उसी डायग्राम को अपडेट कर लें। चलो अब लिखो अ रिफ्लेक्शन एनिमेशन। अच्छा इसमें आपने पहले बना लिया ना, अब आप एक रिफ्लेक्शन बेस्ड एनिमेशन देखिएगा। सब लोग इसको गौर से देखिएगा,
इसमें ये जो आपको अपरेटस नजर आ रहा है इसका नाम है रिपल टैंक। अब आप देखिएगा सरफेस का चेंज, देखिएगा अब ये जो वेव आ रही है, अब गौर से देखिएगा सामने कर्व है, अब हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्शन, हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्शन इन वाटर वेव्स। सब लोग अब दो लाइनें छोड़कर हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्शन इन वाटर वेव्स। ठीक है, अब रिफ्रैक्शन का मतलब क्या होता है? जब वेव्स एक मीडियम से दूसरे में जाती हैं, जैसे हम समंदर पे खड़े हो, सामने से पानी आ रहा होता है, वेव्स बनती हैं और पानी की डेप्थ बदलती है। अगर हम कमरे में बैठे हो तो रोशनी खिड़की से अंदर आ रही हो। रिफ्रैक्शन होती क्या है? जब वेव्स अपना मीडियम बदलती हैं तो उसकी वजह से उनकी ना स्पीड बदलती है। हेडिंग है रिफ्रैक्शन इन वाटर वेव्स, उसमें लिखिएगा When waves move from one medium to another, when waves move from one medium to another, when waves move from one medium to another, they change their speed and direction. When waves move from one medium to another, they change their speed and direction.
they change their speed and direction. This is called refraction. This is called refraction. जब वेव्स अपना मीडियम बदलती हैं, तो मीडियम बदलने से डेंसिटी बदलती है, स्पीड और डायरेक्शन बदलती है, लैम्डा चेंज होता है, और इसको कहते हैं रिफ्रैक्शन। ये वाली, अब ये वाला कॉन्सेप्ट मैट कॉपी होगा, ठीक है। उसके बाद अब देखो कॉन्सेप्ट क्या है, पानी के केस में मीडियम कैसे बदलेगा, तो पानी जैसा ही होता है, लेकिन पानी में ना डेप्थ बदलती है, या सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन बदलेगी। आप में से कई लोगों को ये पता होगा कि सारे जो समंदर होते हैं उनमें पानी एक जैसा नहीं होता, तो डेप्थ चेंज होगी तो मीडियम चेंज होगा। डीप वाटर को कहते हैं लाइटर मीडियम, और शेलो वाटर को कहते हैं डेंसर मीडियम। ये वाली स्क्रीन कॉपी करिएगा,
एक्सपेरिमेंट इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट, ये पेपर में कई मरतबा आ चुका है। इस चैप्टर का ये सबसे ज्यादा पूछा गया क्वेश्चन है। इसमें आपको एक वेव चलती हुई नजर आ रही है जो आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रही है। आपने देखा जब हमने यहाँ पर एक ब्लॉक रख दिया उससे पानी शेलो हो गया, शेलो वाटर में जो वेव्स है वो करीब आ गई। तो जब वेव्स डीप से शेलो में आती हैं तो वेवलेंथ कम हो जाता है, वेव्स करीब हो जाती है। समंदर पे खड़े हो ना तो आपको ये साफ दिखता भी है। ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी और मार्क होगा वेरी इंपॉर्टेंट, ये कॉपी करिएगा, मार्क होगा वेरी इंपॉर्टेंट। यहां पर डिपर लगा दिया मैंने, पीछे फ्रीक्वेंसी जनरेटर है और उसके बाद रिपल टैंक है। उसी डायग्राम को अपडेट कर लो। देखो अगर v इज इक्वल टू एफ लैम्डा हो
और f इज प्रोपोर्शनल टू, मैं कर दूं क्योंकि मैं ये कह रहा हूं कि वेलोसिटी डिक्रीज हो रही है, लैम्डा भी डिक्रीज हो रहा है. अगर वेलोसिटी और वेवलेंथ दोनों एक ही रेशियो से कम हो जाए तो फ्रीक्वेंसी नहीं बदलेगी और v और लैम्डा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएंगे. तो इसका मतलब है कि फ्रीक्वेंसी ना तो रिफ्लेक्शन में बदलती है ना रिफ्रैक्शन में. तो ये कॉपी होगा. देखो डीप वाटर में वॉल्यूम बढ़ता है. अगर वॉल्यूम बढ़े तो डेंसिटी कम हो जाती है. इसका मतलब डीप वाटर क्या है? इसका मतलब डीप वाटर इज अ लाइटर मीडियम जिसकी डेंसिटी कम हो जाती है. ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी. डीप वाटर इज अ लाइटर मीडियम, ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी. रिफ्रैक्शन में चेंज इन डायरेक्शन, ये मेरा अगला कॉन्सेप्ट है. ये भी आपने समंदर पे खड़े होकर देखा होगा कि जब वेव्स करीब आती हैं तो वो इधर उधर मुड़ती भी हैं. तो रिफ्रैक्शन जब होती है तो डायरेक्शन भी चेंज होती है. देखो यहां से वेव्स आ रही हैं और ये आपको नजर आई ना, ये बाउंड्री है ना, डेप्थ बदली. डेप्थ बदलने के साथ वेवलेंथ तो बदला लेकिन वेव भी अपनी डायरेक्शन से मुड़ गई. तो अब ये कॉपी होगा.
देखो जब वेव्स एक मीडियम से दूसरे में जाती हैं तो उनकी डायरेक्शन बदलती है, ये है शैलो वाटर। और यहां हम ये वाली काली है इंसिडेंट वेव, और ये है डीप वाटर, यहाँ एक बाउंड्री बनी हुई है और इससे वेव एंटर हो रही है किसमें, शैलो मीडियम में। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम, कई मरतबा पेपर में आ चुकी है। जब वेव्स मूव करती हैं लाइटर टू डेंसर तो वो बेंड होती हैं। ये वाली स्क्रीन कॉपी होगी, इसको मार्क भी करिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। देखो अब जब वेव ट्रेवल करती है, जो वेव ट्रेवल करती है, सर प्लीज शो द प्रीवियस स्लाइड। देखो अब डीप टू शेलो या शेलो टू डीप डायरेक्शन रिवर्स होगी। आप गौर से देखिएगा ये रिपल टैंक का इमेज है, मैं कुछ थोड़ा सा टाइम ऊपर ले रहा हूँ क्योंकि मैंने ब्रेक एक्सटेंड गलती से वो भी थी उसे तो टाइम ओवरलुक हुआ था, तो मैं थोड़ा सा टाइम ले रहा हूँ, तो 3-4 मिनट एक्स्ट्रा। देखो ये है रिपल टैंक की डायग्राम, रिपल टैंक के नीचे जो आपको इमेज दिख रहा है वो ऐसे है, यानी अगर आप इस एनिमेशन को देखिएगा, एनिमेशन कुछ थोड़ी सी ब्लर हो सकती है। देखिए ये जो रिपल टैंक होता है ना उसके नीचे पेपर लगा होता है, उस पेपर पर आपको ये नजर आएगा ऐसे। देखो अब इसको कहते हैं रिफ्रैक्शन, वेव बोर्ड है। रिफ्रैक्शन की सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि वेव्स अपनी डायरेक्शन चेंज करती है। देखो जो वेव्स हैं जैसे जैसे समंदर के करीब आती जाती हैं उनका वेवलेंथ कम होता जाता है।
अब इसमें याद क्या करना चाहिए, इसमें जो आप याद करेंगे वो लाइट के चैप्टर में भी हेल्प करेगा, रिफ्रेक्शन वहां भी आती है। देखो ये आ रही है इंसिडेंट वेव, और ये कौन सा मीडियम है, लाइटर, और ये वाला डेंसर है। शैलो का मतलब कम डी, लाइटर टू डेंसर वेव इज बेंडिंग टूवर्ड्स द नॉर्मल। जब भी कोई वेव लाइटर टू डेंसर आती है इट बेंड्स टूवर्ड्स द नॉर्मल। ये वाली स्क्रीन कॉपी करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है। अब मैंने उसी डायग्राम को अपडेट किया, अब और से देखिएगा इधर वाला वेवलेंथ ज्यादा है। देखो ये वेवलेंथ ज्यादा है और ये वाला वेवलेंथ कम है। वेवलेंथ डिक्रीजेस, वेलोसिटी डिक्रीजेस, फ्रीक्वेंसी नो चेंज। ये वाला वही डायग्राम अपडेट कर लो।
आप हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ठीक है, अब हेडिंग डालिएगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये क्या होता है कि जब एक वेव मुड़ती है तो वो कितना बेंड होगी, उसकी डिग्री ऑफ बेंडिंग जो है ना उसको कहते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। इसके फॉर्मूलाज देखें, पहला फॉर्मूला तो लाइट के चैप्टर में भी आता है, बहुत फेमस है। हाँ, दूसरा फॉर्मूला वॉटर वेव में आता है, वो अक्सर वो भूल जाते हैं, नंबर टू और थ्री। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की हेडिंग डाल के लिखिएगा, इट इज अ रेशियो, it is a ratio which shows the degree of bending, it is a ratio which shows the degree of bending of a wave, it is a ratio which shows the degree of bending of a wave। फिर ये वाली स्क्रीन कॉपी करिएगा। lambda 1 upon lambda 2 is equal to v1 upon v2, ये उसका combined form है, ये copy कर ले। अब इस पर बड़े बड़े सिंपल से MCQs आते हैं, ऐसे आपको डेटा दिया होगा, पढ़िएगा। वेव्स पास थ्रू डीप वाटर टू शैलो वाटर एंड रिफ्रैक्शन अकर्स, आगे बेंडिंग हो रही है। ये आप देखोगे ना, ये वाला, ये लैम्डा वन है और ये क्या है, लैम्डा टू है, ये वी वन। अब इसको आप रेशो पे लगाओगे, वी वन अपॉन वी टू इज इक्वल टू लैम्डा वन अपॉन लैम्डा टू, और फिर इसको सिंप्लीफाई करके आंसर निकाल दोगे तो ये एमसीक्यू बड़ा आसान हो जाता है। अगर ये फॉर्मूला याद हो, वी वन अपॉन वी टू is equal to lambda 1 upon lambda 2. तो अगर ये MCQ याद हो, I'm sorry, अगर ये formula याद हो तो ये बड़े आराम से हो जाता है। देखो, अब ये concept आ जाएगा कि अगर wave बिल्कुल सीधा आए, normal पर आए, तो फिर refraction जो है वो नहीं होती। मतलब refraction जो है, अगर wave बिल्कुल सीधा travel करे, इधर उधर ना मुड़े, तो कब होगा, जब वो normal पर आएगी। तो लिखिएगा, इफ अ वेव ट्रेवल्स अलोंग द नॉर्मल, इफ अ वेव ट्रेवल्स अलोंग द नॉर्मल, इट डज नॉट बेंड,
if a wave travels along the normal, it does not bend. फिर वेव मुड़ती नहीं है, सीधा ही जाती है. हाँ, वेवलेंथ कम ज्यादा होता है. तो ये वाली स्क्रीन, पूरी स्क्रीन कॉपी करिएगा. चलिए अब हम क्लास खत्म करने जा रहे हैं. देखें पहले कॉन्सेप्ट बना लें कि अगर आप जाते हैं डीप टू शैलो तो वेव विल बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल, और अगर आप जाते हैं शैलो टू डीप तो उल्टा होगा. लेकिन अगर आप स्ट्रेट चले जाएं तो फिर डायरेक्शन चेंज नहीं होगी. ये वाला एमसीक्यू पढ़े और ये सॉल्व करके दें. The diagram shows the refraction of water waves as they cross a boundary in a ripple tank. What causes this reflection? तो अब reflection क्यों होती है? क्योंकि medium बदलता है. Medium कैसे बदलता है? क्योंकि depth बदलती है, frequency नहीं बदलती. तो frequency बदल नहीं सकती, speed बदल सकती है. इसलिए answer C है. अब देखो ये वही question है. यहाँ पर अगर आप check करें तो ये जो आपको रिपल टैंक में नजर आ रहा है, ये वाला, ये जो आपको रिपल टैंक में नजर आ रहा है तो ये इसका वेवलेंथ है और ये इसका 1.5 है. द वेव हैज अ स्पीड ऑफ 12. तो ये आप कर लो लैम्डा 1, इसको कर लो लैम्डा 2 और इसको कर लो v1. तो फिर आप इसको रखें, फॉर्मूला लगाएं, ये वाला फॉर्मूला लगाकर फिर इसको सॉल्व कर दें.
ठीक है जी, आज की क्लास यहाँ खत्म है, ये चैप्टर भी यहाँ खत्म हो जाता है, हम इसको इंशाल्लाह अब अपनी अगली क्लास में कंटिन्यू करेंगे। अल्लाह हाफिज़।